यह बिल्ली सबसे आखिर में पैदा हुई थी, इसीलिए जब उसके बड़े भाई बहन अपने अपने लैपटॉप पर बैठे थे तो उसे एक छोटा सा लैपटॉप ही मिला। जब सब स्नैक्स के लिए लाइन में खड़े होते वह हमेशा सबसे पीछे रहता, और जब उसकी बारी आती तब तक सारे स्नैक्स खत्म हो चुके होते। जब वह उदास हो जाता तो मालिक उसे स्वादिष्ट क्रीमी दूध दे देता। दूध मिलते ही वह फिर से खुश और फुर्तीला हो जाता, और जब टॉयलेट जाने का समय आया इस बार वह सबसे पहले गया, क्योंकि बड़े बिल्लियों ने सीख लिया था कि छोटे को पहले जाने देना चाहिए।